इस हसल भरी जिंदगी से अगर आप यहाँ आते हैं तो आपको बहुत ही शांति मिलती है। हेलो, आई एम श्वेता मेहता फ्रॉम जयपुर। आई एम डूइंग माई ऑनलाइन बिजनेस फॉर ज्वेलरी। मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ विलेज का एटमॉस्फेयर, यहाँ हट्स में रहना, फ्रेश फ्रूट्स, फ्रेश वेजिटेबल्स एंड एवरीथिंग वाज सो गुड। एंड हर्ष एंड महिमा एंड फैमिली, it's too good and very amazing and beautiful and wonderful experience for village, for meditations। इस जर्नी के लिए, हर्ष के लिए तो थैंक यू सो मच। अमेजिंग देसी खाना, सात्विक, रियली ब्लिसफुल, इतना क्लीन आपको एनवायरनमेंट मिलता है। कुछ यहाँ फ्रेश है, यहाँ पर कोई पोल्यूशन नहीं है, इतनी शांति है यहाँ पे कि जो अपनी डेली रूटीन लाइफ्स में बिल्कुल नहीं है। थैंक यू सो मच।